तो पहले ये चिकन बनाने के लिए ये मैंने चिकन को मैरिनेट किया है, थोड़ा सा कुकिंग ऑयल एंड फिर टर्मरिक डाल के, और थोड़ा सा सॉल्ट भी डाला है। तो अब इसे हम थोड़ा थोड़ा डीप फ्राई करेंगे। तो ये चिकन बहुत ही सिंपल रेसिपी है इसे बनाना, और बहुत ही टेस्टी बनता है। आप जो बाज़ार में खरीद के खाते हो उससे भी अच्छा बनता है। और ये मेरा थोड़ा कढ़ाई हमेशा यही होता है, आई एम सो सॉरी, क्योंकि मैं अभी रेंट पे हूँ और मेरे पास यही कढ़ाई है। तो इसे हम डीप फ्राई करते हैं। ब्राउन होने से हम लोग इसे पलट देंगे। ब्राउन होने तक हम चिकन को फ्राई करेंगे। और ये देखिए ऐसे से हम निकाल लेंगे। और ये मेरा दूसरा लॉट फ्राई हुआ है। ये तेल में जो मैंने चिकन फ्राई किया था इसमें गार्लिक पेस्ट, इसे हम और इसमें डालेंगे हम चिली का पेस्ट। ये मैंने सूखा मिर्ची लिया है, सूखा मिर्ची का पेस्ट, ये चिली, और फिर इसमें डालेंगे हम जीरा पाउडर, थोड़ा सा जीरा पाउडर, प्याज, और इसे मैंने ग्रेट किया है। और फिर इसमें डालेंगे हल्दी, और फिर ये तीखा डालेंगे। और इसे अच्छी तरह से फ्राई करेंगे। ये हो गया फ्राई। इसमें डालेंगे हम थोड़ा सा पानी, थोड़ी देर पकाएंगे अच्छी तरह से। ये देखिए मेरा ग्रेवी इसमें डाल के थोड़ा सा नमक, ये हो गया नमक, और फिर हम इसमें डालेंगे हमारा फ्राई किया हुआ चिकन, और इसे हम थोड़ा थोड़ा पानी डाल के ऐसे
15 to 20 मिनट्स तक अच्छी तरह से कुक करेंगे। ये देखिए, अब इसे हम ढक के पकाएंगे 15 to 20 मिनट्स तक। और ये देखिए स्पाइसी चिली रेडी हो गया। ये बहुत ही टेस्टी होता है।